सोफिया अंसारी का MMS वीडियो हुआ लीक दोस्तों हुसने के मामले में बॉलिवुद हसिनाओं को टक्कर देने वाली सोशल मीडिया इंफ्लूएंसर सोफिया अंसारी एक बार फिर से चर्चा में आ गई है जी हाँ सोफिया का फिर से एक प्राइवेट वीडियो सोशल मीडिया पर लीक हो गया है जिसको लेकर काफी बवाल हो रहा है सोशल मीडिया पर फिर से सोफिया को लेकर लोग तरहा तरहा की बातें कर रहे हैं कुछ लोग उन्हें जम कर स्ट्रोल भी कर रहे हैं आप तो जानते हैं कि सोफिया अंसारी अकसर किसी ना किसी वज़ा से सुर्ख्यों में बनी रहती है इन दिनों फिर से सोफिया के प्राइवेट वीडियो लीक होने की चर्चा है सोफिया सोशल मीडिया पर खोब एक्टिव रहती है और अपने बोल्ड फोटोज और वीडियो को फैंस के साथ शेयर करती रहती है वो हर पल फैंस को अपनी अपडेट देती रहती है वहीं सोफिया के इंस्टाग्राम पर 13.2 मिलियन फॉल्वर्स हैं बता दें किसके पहले सोफिया टिक टॉक पर भी काफी पॉपिलर थी सोफिया कई बार बिगनी में भी अपने फिगर को फ्लॉंट करती हुई नजर आती है जिसको लेकर कई लोग उन पर भड़कते हैं उन्हें जम कर ट्रोल भी किया जाता है वहीं बात करें अगर सोफिया अंसारी की नेट वर्ट की तो आपको बता दी सोफिया एक महिने में पांच लाख रुपे से ज्यादा की कमाई करती है वहीं उनकी कुल संपत्ती दो करोर रुपे है गौर करने वाली बात तो ये है कि सोफिया एक मॉडर्ण और सोशल मीडिया सेलेब्रिटी है और उनकी कोई फिक्स सैलरी नहीं है सोफिया के कमाई के अलग-अलग सोर्से से जिसमें मॉडलिंग जॉब्स ब्रांड पार्टनर्शिप शामिल है इसे के साथ आपको बता देए कि सोफिया अंसाई का जन्म 20 अप्रेल 1996 को सूरत गुजरात में हुआ था सोशल मीडिया पर सोफिया काफी ज्यादा पॉपिलर है और अपने बोल्ट और होट अंडास से मुफांस का दिल जीती रहती है जब सोफिया टिक टॉक पर थी तब उनके 5 मिलियन फॉलोवर्स थी जो अब इंस्टाग्राम पर बढ़कर दो गुने हो चुके हैं इंटरनेट की दुनिया का सोफिया एक जाना माना नाम बन चुकी है जो किसी पहचान की मौताज नहीं है वहीं सोफिया के हाली के पोस्ट के बात करें तो उन्होंने कुछ गंटे पहले ही अपनी बॉल्ड फोटोस को शियर किया है जिसमें उन्होंने ब्लाक कलर के नेट से खुद को कवर किया हुआ है वेल आप क्या कहना चाहते हैं सोफिया अंसारी के लिए कॉमेंट करके हमें अपनी राय बताईए इसी तरह टीवी और बॉलिवुड चे जुड़ी हुई धेर सारी अपडेट के लिए जल्दी से हमारे चानल फिल्मी बीट को सब्सक्राइब करें जात इस वीडियो को लाइक और शेर करना बिल्कुल भी ना भूले